matter. The last matter, sir. Halwa. Okay? We should talk about it. It pains me, sir. It pains me, actually. If only we know the background with which halwa ceremonies are conducted before the budget is prepared. If only we know the background. It's a very important phase where actually in this country halwa ceremonies have been happening for a very long time. Mani Mantri, kab se ho rahi hai bhi bata do aap. Minto Road mein jab printing press tha, jab budget udhar print hota tha, tab se lekar ke staff who get themselves inside that premises, budget present hone ke baad tak jab bahar nahi aate the, aaj bhi wo system barkarar hai. Wo log apne aap, kyunki andar jaane ke baad, till they can't come out, till the budget is read, on their own used to organize halwa making. Bharat mein ek tradition hai, कोई भी अच्छा काम शुरू करने से पहले मुंह मीठा करना चाहिए. इटली में नहीं होगा. ओके आई करेक्ट. भारत में हो रहा कहीं और नहीं. व्हेन डिड दिस बिकम अ फोटो इवेंट? व्हेन डिड दिस बिकम अ फोटो इवेंट? मलाई खा करके इस देश को छोड़कर या पार्लियामेंट को छोड़कर लोग गए. लोग वोट करके मलाई खाने वाले को दिखाया रास्ता, चले जाओ आप सत्ता में बैठना नहीं है. हलवा जैसे एक इमोशनल सेंटिमेंटल मैटर जिसमें पूरे उस मिंट का फाइनेंस मिनिस्ट्री के स्टाफ बंद अंदर कमरे में ये रह करके काम करते हैं, उनके मुंह मीठा करने का काम में आप ऐसे प्रश्न चिन्ह. जब इस विषय में मैं कैसे जवाब दूं, ऐसे करके सर पे हाथ रखा तो पूरे ट्रोल आर्मी के साथ मुझे पूछा जा रहा है कि एससी के ऊपर जब विपक्ष के नेता बात कर रहे हैं आप सर पर हाथ रख रहे हो, हंस रहे हो. नहीं. द लास्ट मैटर सर, हलवा. ओके, वी शुड टॉक अबाउट इट. सर, it pains me, sir. It pains me, actually. If only we know the background with which halwa ceremonies are conducted before the budget is prepared. If only we know the background. Sir? If only we know the background of why halwa ceremonies happen, sir. It's a very important phase where actually in this country halwa ceremonies have been happening for a very long time. Maniya Mantri, kab se ho rahi hai ye bhi bata do aap. Main bol rahe hain, sir. Minto Road mein jab printing press tha, जब बजट उधर प्रिंट होता था, तब से लेकर के स्टाफ हु गेट देमसेल्व्स इनसाइड दैट प्रीमाइसेस, बजट प्रेजेंट होने के बाद तक जब बाहर नहीं आते थे, आज भी वो सिस्टम बरकरार है. वो लोग अपने आप, क्योंकि अंदर जाने के बाद, टिल दे कांट कम आउट, टिल द बजट इज रेड, ऑन देयर ओन यूज टू ऑर्गेनाइज हलवा मेकिंग. क्योंकि भारत में एक ट्रेडिशन है, कोई भी अच्छा काम शुरू करने से पहले मुंह मीठा करना चाहिए. एट दैट टाइम सर, इटली में नहीं होगा. ओके आई करेक्ट. भारत में हो रहा कहीं और नहीं. सर, नौ रात्रि मीनिंग 9 nights and 8 days, पुराने जमाने में दे यूज टू स्टे इनसाइड ओनली, नो फोन, नो कॉन्टैक्ट, नो लैंडलाइन. इफ एनीथिंग
one officer who was given the power to come in and go out, he would convey the message. Kuch nahi aur bahar world se sampark. Abhi kya hua? I told him, please. Abhi sir, 5 nights and 4 days, nowadays they stay in the cellar of North Block. And this is essentially because the confidentiality of budget making has to be respected. So they go in, and before going in, we start this halwa ceremony. And there are media reports, sir, one or two, which I'll read out, which captures it. Halwa ceremony, sir, one media report says, and I quote, "It serves as a recognition for the hard work and dedication of the finance ministry officials and staff who have been diligently preparing the budget documents. Dating back to 1980, the halwa ceremony precedes the printing of the budget documents, which take place at the basement of the North Block, a process that must be completed without any official leaving the premises until the budget formally is presented." So this is done more, unquote. Now I again take one line. "A sense of solidarity and teamwork among the team members ke liye ye bana karte hain. It also says it stands as a testament to the tradition and protocols observed in one of the most significant events in the Indian governance calendar." Sir? Yes? In this, sir, the staff themselves make it. The staff themselves make the halwa. Staff themselves make it. Sir, why did it become? Sir, I wish honorable members listen, sir, because they are very scared that something is coming to hit them. When did this become a photo event? When did this become a photo event? Sir, I want to underline this. Itna 2013-14 May, मंत्री जी नीचे सेल्लार में जा करके हलवा बंटवारा करने का शुरुआत 2013-14 में हुआ। मैं पूछ रही हूँ, तब, by that time, क्योंकि our leader of the opposition by that time was a full active leader, उससे पहले ऑर्डिनेंस फटा भी गया, वो इंडिपेंडेंस दिखाया विपक्ष के नेता, क्यों उस समय? फाइनेंस मिनिस्टर तब की, उनसे ये पूछा नहीं गया कि कितना एससी है भाई, आप नीचे जा रहे हो फोटो के लिए, बोलो, नहीं तो वो हलवा में कैंसिल करूंगा, क्योंकि उस समय वो पावरफुल थे ना, रिमोट कंट्रोल था ना, वो हलवा क्यों कैंसिल नहीं किया, उनके हलवा कैंसिल नहीं किया, तब ये पूछा नहीं गया, भारत के हलवा बटाया जा रहा। सर, ये आदत किसी का हो तो वो जमाना गया, मलाई खा करके इस देश को छोड़कर या पार्लियामेंट को छोड़कर लोग गए, लोग वोट करके मलाई खाने वाले को दिखाया रास्ता, चले जाओ, आप सत्ता में बैठना नहीं है, वो जमाना गया। मगर उस समय के फाइनेंस मिनिस्टर से ये पूछा नहीं गया, आप नीचे जा रहे हो बंटवारा करने के लिए, हलवा बंटवारे करने के लिए, आपके साथ कितने एससी हैं, कितने एसटी हैं, कितने ओबीसी हैं, वो पूछा नहीं है। उस समय के ऑफिसर्स लोग के स्टैटिस्टिक्स गणना नहीं हुआ, मगर अभी पूछा जा रहा है। इसीलिए मैं बोल रही हूँ, इस देश में लोगों को बंटवारे करने में कुछ षड्यंत्र के साथ इस प्रश्न पूछा जा रहा है। सर, इट्स अ शेम। मैं इस मौके पर मैं रेस्पेक्ट करना चाहती हूँ दो लोगों को। सर, आप परमिट नहीं करते हैं नए नाम लेने के लिए, वो मेंबर भी नहीं है, मगर प्रिंटिंग हमारा फिनेंस मिनिस्ट्री के इंपॉर्टेंट स्टाफ दो लोग, उनको मैं जिक्र करना चाहती हूँ। सर, ये सेक्रेट नहीं, प्लीज आप सुन लीजिए, सेक्रेट हलवा के विषय और इसमें इतना इमोशन जुड़ा हुआ है, ये समझ में आएगा। सर, रिटायर्ड ऑफिसर उनके पिताजी गुजर चुके थे जब वो अंदर पहुंच गए, और बाहर आने का कुछ नहीं है पॉसिबिलिटी। श्री कुलदीप शर्मा जी डिप्टी मैनेजर थे प्रेस का, उनके पिताजी का देहांत होने का विषय उनको अंदर होने के बाद मिला,
फिर भी सर वो कमिटमेंट देखिए, वो जब तक फिनांस का बजट डिक्लेयर हुआ तब तक बाहर नहीं आया। मैं उनके सर झुक करके नमन करती हूँ। ऐसे लोग हैं सर उधर, उनका सेंटिमेंट है हलवा बनाना और बंटवारा करना, उनको नीचे दिखाना अच्छा नहीं है, नीचे दिखाना अच्छा नहीं है। दूसरा सर, दूसरा मैं बोल रही हूँ, श्री सुभाष, श्री सुभाष अभी भी है प्रिंटिंग प्रेस में, वो भी अंदर जाने के समय उनको मैसेज आया, उनके सुपुत्र का देहांत हुआ सर, मगर वो बोले नहीं मेरा जिम्मेदारी क्योंकि हलवा के सेरेमनी हो गए, मैं अंदर आ रही हूँ, इससे आई विल नॉट कम आउट। ये है सेंटिमेंट उधर, हलवा बनाना और अंदर जाना, पूरे कर्तव्य निभाना और बाहर आना, इसको नीचे दिखाना सही नहीं है सर। ओबीसी के ऊपर बहुत सारे विषय हमारे एमपी गण बात कर रहे हैं। फर्स्ट प्रधानमंत्री जी नेहरू जी का लेख सबको पढ़, शायद अनुराग जी ने पढ़ दिखाया। नेहरू जी ने 27 जून 1961 को लिख रहे हैं, आई कोट सर, आई डिसलाइक एनी काइंड ऑफ रिजर्वेशन, मोर पर्टिकुलरली इन सर्विस, I react strongly against anything which leads to inefficiency and second-rate standards. Shame. Unquote. Sir, that is Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India. Okay. Next, sir. Kaka Kalekar Commission ke report, 1955 mein, jab recommendation aa chuka tha, tab se lekar ke Congress party ke har government usko darkinare kar diye. बैकवर्ड कमीशन के कोई कुछ सोच नहीं था। इन 1980 मंडल कमीशन रिपोर्ट वॉज सबमिटेड टू श्रीमती इंदिरा गांधी, तब के प्राइम मिनिस्टर, इवन शी डिडंट टच इट, एंड तब के कांग्रेस के नारा में बोल रही हूं सर, माय हिंदी इज नॉट वेरी गुड बट आई स्टिल से इट, व्हाट वॉज द स्लोगन, ना जात पर ना पात पर मोहर लगाएगी हाथ पर। सो जात तब नहीं है, हाथ नहीं है, मगर अभी बोला जा रहा है जाति, जाति। कितना लोग हलवा में थे, कितना लोग हलवा फोटो में थे, कितने नीचे पे थे, जब तब अगर आपने सही इसको तभी ले आते तो ओबीसी ऑफिसर आज सेक्रेटरी लेवल तक पहुंचने का मौका था, यू स्टॉप्ड इट सर। नो इवन वर्स सर, शायद अनुराग जी ने नहीं बताया, मैं एक और कोटेशन पढ़ना चाह रही हूँ सर। राजीव गांधी जी, लेट प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी जी, गेव एन इंटरव्यू टू आलोक मेहता इन मार्च 1985, सीनियर जर्नलिस्ट। इन दैट इंटरव्यू फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर अबाउट ओबीसी रिजर्वेशन सेज दिस, कोट कर रही हूं सर, नो प्रमोशन ऑफ इडियट्स इन द नेम ऑफ रिजर्वेशन, promoting idiots in the name of reservation and that promoting idiots in the name of reservation would harm the entire country, unquote. Hey, reservation ke upar ye itna lecture de rahe sir. Sir Ambedkar ji cabinet se nikal karke, he said I don't want to be in this because there is no justice for backward communities or for SCs. Unke chitti ये सब विषय लंबा सा चिट्ठी सर, मगर वो रेलेवेंट पैराग्राफ में पढ़ रही हूँ। सो ही सेड कोट, आई विल नाउ रेफर टू अनदर सेकेंड इन ब्रैकेट्स मैटर दैट अंबेडकर जी का कह रहे हैं, सुनो, आई विल नाउ रेफर टू अनदर मैटर दैट हैड मेड मी डिससैटिस्फाइड विद द गवर्नमेंट, इट रिलेट्स टू द ट्रीटमेंट अकॉर्डेड टू द backward classes and scheduled castes. I was very sorry that the constitution did not embody any safeguards for the backward classes. It was left to be done by the executive government on the basis of
recommendations of a commission to be appointed by the president. More than a year has elapsed since we passed the constitution, but the government has not even thought of appointing the commission, unquote. So Ambedkar ji, sarkar se chhod kar jaane. Sarkar kiski thi, sir? First government under Pandit Jawaharlal Nehru, the first prime minister. Inke dada pardada ke bayaan ye sab hai, sir. Aaj ye reservation ke upar aur SC ST ke upar baat karte hain. Main प्रश्न पूछना चाहती हूँ सर, अभी जी, नेता जी, लोहिया जी, इंग्लिश में बोलते हैं सर, अरे लोहिया जी, नेता जी खिलाफ तो समय इंग्लिश में बोलते हैं, चैरिटी बिगिंस फ्रॉम होम. सुनिए सुनिए, चैरिटी बिगिंस फ्रॉम होम, मीनिंग आप जो दूसरे को बोल रही हो वो आप पहले कर दिखाओ. मैं पूछ रही हूँ सर, राजीव गांधी फाउंडेशन में कितने SC हैं, कितने SC हैं, कितने OBC हैं? क्योंकि बाहर के वाले लोगों का नाम पढ़ना नहीं है, 9 लोग हैं, कोई SC नहीं है. चैरिटी बिगिंस एट होम सर, आप पहले आपके व्यवस्था सही करो, SC को दो, फिर आकर हमसे पूछ लो भाई, ये बोलो सर. फिर दूसरा एक उदाहरण देती हूँ सर, राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट, उसमें 5 लोग हैं बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज में, नाम नहीं पढ़ रही हूँ सर, मगर मुझे एक भी SC नहीं दिखा. सो सर, SC ST लोग के ऊपर हम सब कुछ अच्छे करने के लिए इरादा रख सकते हैं, मगर जेनरेशन जेनरेशन आफ्टर परदादा दादा सब के बयान एक ही जैसे जब है और काम कुछ नहीं हुआ. आप जाकर के आज बोलेंगे तो कैसे भरोसा आएगा सर? और ऊपर से हलवा जैसे एक इमोशनल सेंटिमेंटल मैटर जिसमें पूरे उस मिंट का फाइनेंस मिनिस्ट्री के स्टाफ बंद अंदर कमरे में ये रह करके काम करते हैं, उनके मुंह मीठा करने का काम में आप ऐसे प्रश्न चिन्ह के साथ. और मैं जब इस विषय में मैं कैसे जवाब दूं, ऐसे करके सर पे हाथ रखा तो पूरे ट्रोल आर्मी के साथ मुझे पूछा जा रहा है कि SC के ऊपर जब विपक्ष के नेता बात कर रहे हैं आप सर पर हाथ रख रहे हो, हंस रहे हो? नहीं, ऐसे एक इमोशनल मैटर को इतना हल्के से डील कर रहे, उसको मैं सर न फोड़ सर. थैंक यू वेरी मच सर, मैं बजट के लिए कुछ इतना समय दिए आपके लिए, मैं धन्यवाद.